हरी पत्ती। अबे ये तो खुद ही टूट गया। लेवल 2 व्हाइट पेपर। ओ भाई ये क्या हो रहा है, लगता है ये भी गाजर को नहीं काट पाएगा। अबे इसने भी नहीं काट पाया। लेवल 3 एल्युमिनियम पेपर। ओ भाई इसने सिर्फ थोड़ा सा ही काटा। लेवल 4 प्लेइंग कार्ड। गाइस गाजर खाना किस किस को पसंद है कमेंट बॉक्स में लिखो में। अबे इसने भी नहीं काट सका। लेवल 5 सैंड पेपर। चलो देखते हैं सैंड पेपर भी गाजर को काट पाता है या नहीं। गाइस एक साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना पॉसिबल है तो ट्राई करके देख लो। इसने तो काट दिया सब्सक्राइब।